अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं बशर शहजाद रियाद से और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खलीज व्लॉग। आज का व्लॉग आपके लिए मैं लेके हाज़िर हुआ हूं रियाद सिटी में बहुत ही खूबसूरत पॉइंट है, पिकनिक पॉइंट वादी नमार के नाम से। तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं बशर शहजाद रियाद से और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल खलीज व्लॉग। आज का व्लॉग आपके लिए मैं लेके हाज़िर हुआ हूं रियाद सिटी में बहुत ही खूबसूरत पॉइंट है, पिकनिक पॉइंट वादी नमार के नाम से। तो ये आपके साथ मैं शेयर करूंगा वीडियो और इसमें आपको दिखाऊंगा यहाँ पे खूबसूरत यहाँ के मनाज़र और यहाँ पर वाटरफॉल भी है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और आगे आपको चल के सब यहाँ के मनाज़र खूबसूरत दिखाता हूँ। ये देखिए अभी मेरे पीछे आप मनाज़र देख सकते हैं और ये वादी नमार का ये आपको बोर्ड भी नज़र आ रहा है। तो मैं यहाँ पर डैम ही है छोटा सा पानी का, वो भी आपके साथ मैं उसकी वीडियो भी आपके साथ सारी शेयर करूँगा। तो मेरे साथ रहिए, वीडियो को एंड तक देखिएगा और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
और ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं, ये डैम है पानी का। ये देखें बहुत ही प्यारा है यहाँ पर खूबसूरत मंज़र। ये मैं इस वक्त टॉप पे हूँ इस वक्त, और बाकी भी आपको मैं यहाँ के खूबसूरत मनाज़र आपके साथ शेयर करूँगा। इस वक्त मैं खड़ा हूँ वादी नमार में और आपके साथ मैं ये शेयर कर रहा हूँ। ये वाटरफॉल इन्होंने बनाई हुई है, बहुत ही खूबसूरत। ये देखिए यहाँ से पानी ये कितनी स्पीड के साथ, कितनी ज़्यादा मकदार में ये पानी देखिए ऊपर ये जमा हो रहा है यहाँ पर। ये हौज़ की सूरत में है। और ये देखें ये वाला पॉइंट जो सामने आपको नज़र आ रहा है यहाँ से, और इधर से, यहाँ से ये पॉइंट से पानी नीचे जाता है। बहुत ही प्यारी खूबसूरत जगह ये वादी नमार। यहाँ से ये पानी ये देखें नीचे जा रहा है। ये वाटरफॉल ये यहाँ से जो आप देख रहे हैं, यहाँ से ये नीचे पानी जा रहा है। और ये नीचे देखें खूबसूरत मनाज़र यहाँ के पानी के, बहुत ही खूबसूरत मनाज़र। देखिए ज़रा, ये ऊपर से टॉप से मैं व्यू ले रहा हूँ ये वादी नमार के। ये मेरे पीछे आप जो मनाज़र देख रहे हैं, ये वादी नमार के साथ ये ऊपर बिल्कुल टॉप पर ये पार्क भी है। यहाँ पर बच्चों के साथ भी आप टाइम स्पेंड कर सकते हैं, फैमिली के साथ भी, और बैचलर भी आ सकते हैं। तो ये बहुत ही प्यारी खूबसूरत जगह है। और यहाँ के मैं आपको ये मनाज़र दिखा रहा हूँ। बहुत ही प्यारे मनाज़र हैं। देखें ये वादी नमार के साथ है बिल्कुल, ये ऊपर टॉप पे है। बहुत ही पुरसकून यहाँ पर माहौल है, बहुत ही खूबसूरत मनाज़र यहाँ के देखें। ये कुछ प्ले एरिया है बच्चों का भी यहाँ पे।
इस वक्त मगरिब का टाइम हो चुका है और लाइटें ऑन हो चुकी हैं। इस वक्त रात के मनाज़र देखें, ये लाइटें ऑन होने से वादी नमार में इस वक्त देखें दिलकश नज़ारे, बहुत ही प्यारे मनाज़र, खूबसूरत मनाज़र। और इस वक्त मौसम भी बहुत प्यारा हो रहा है, हल्की हल्की सी भी बारिश से स्टार्ट हो रही है। और उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आएगी। ये आप देख सकते हैं ये पूरे ये इस वक्त ये रोड के मैं साथ साथ चल रहा हूँ। यहाँ पर अभी गाड़ियों का हजूम है यहाँ पर।